हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ ये सोल्डरिंग आयरन के बारे में। ये सोल्डरिंग आयरन पूरी तरीके से वायर से निकल गई है और इसके अंदर का पूरा जल गया है, तो मैंने इसके अंदर का सब निकाल डाला है। और ये मार्केट में मिलती है 70 रुपये से तो 130-40 रुपये तक मिलती है। ये मेड इन चाइना रहती है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये सोल्डरिंग आयरन कि आप इसे कैसे चालू कर सकते हैं बिना वायर के, और मैं आपको सब कुछ बताऊँगा। ये देखिए, आज इसको ओपन कर लेंगे। अभी ये इसको निकाल लिया मैंने। ये देखिए, अभी आपके जो वायर होंगे इससे 2 वायर अटैच होंगे और यहाँ पे एक लाइट होगा, वो 5 वाट का चलता हुआ वो लाइट सब निकाल के फेंक देना है आपको। और एक वाइट वायर होगी, वो वायर भी निकाल देंगे आपको। सिर्फ ये लेने में और ये लेने, और आपको मार्केट से अभी एक वायर लाना है। ऐसी वायर, ये वायर आपके घर पे भी पड़ी होगी, है कि 10-20 रुपये मीटर मिलती है वायर। और अभी हम क्या करेंगे, ये वायर को लेंगे और ये वायर के ऐसे 2 पॉजिटिव नेगेटिव जो ये रहते पॉइंट, उनको अच्छे से ऐसे गोल घुमा के उनको पॉइंटेड बना देंगे, क्योंकि अपने को ये 2 पॉजिटिव नेगेटिव लगाने हैं। मैं अभी इसको पॉइंट को 2 अच्छी तरीके से घुमा के इसको पॉइंटेड बना दिया। और अपने को ये ऐसे 2 पॉइंट, एक पॉइंट इधर पॉजिटिव और एक पॉइंट नेगेटिव आपको अच्छे से लगाना है। से बिल्कुल अच्छे से लगना, और ये दोनों पॉइंट टच नहीं होने चाहिए, इसे दूर अंतर पे रखने हैं। और अभी हमको इसे ज्वाइन कर लेने हैं। और ये जो बॉडी में से ये वायर डालेंगे, तो नीचे से डालने होगा। मैंने अच्छी तरीके से अभी इसको अंदर डाल दी है। और ये अपना जो है, अभी हम एक काम करेंगे, इसको साइड पर रखेंगे और अपना सेलो टेप लेंगे। कौन सा भी सेलो टेप ले सकते हैं, सिर्फ वो अच्छा होना चाहिए। आपने इलेक्ट्रिक लिया तो बहुत अच्छा, ये लिया तो भी चलना। एक पॉइंट को लगा लिया, अभी सेकंड पॉइंट को भी वैसा ही। ये देखिए, अभी दोनों पॉइंट ज्वाइन कर लिए और सेलो टेप लेके आप दोनों पॉइंट ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे दोनों पॉइंट अच्छे से, ये देखिए, मैंने 2 पॉइंट ज्वाइन कर दिए। अभी आपको एक काम करना है, ये जो वायर मैंने डाली है, मैंने अच्छे से ज्वाइन कर लिया। अभी आपको एक काम करना है, ये जो वायर है ये आपको इसमें डाल लेनी है। खींच लेना और ये वायर इसमें डाल दें। ये देखिए,
अभी मैं अच्छी तरीके से जोड़ लिया हूँ और ये वायर में अच्छी तरीके से डाल लेना और ये नीचे खींचना इसको। ये देखिए, ये इधर अच्छे से कर लेना। यहाँ से संभाल के स्क्रू लगाना। ये देखिए, और एक स्क्रू, स्क्रू अच्छी तरीके से लगा लेंगे। मैं अभी ज्वाइन कर रहा हूँ। अच्छी तरीके से ज्वाइन करना, सिर्फ आपको एक ही ध्यान देना है कि ये दोनों टर्मिनल ज्वाइन नहीं होने चाहिए, एक ही आपको ध्यान में रखना है। और अभी आपको लगेगा एक पिन लगेगा आपको। ये भी मार्केट में 5 से 10 रुपये का मिल जाता है, पिन आता है। और इसके साथ 2 टर्मिनल मिलते हैं, ये आपको 2 टर्मिनल जोड़ देना पिन को। अच्छे से पॉइंट बना लेना और इसको अच्छे से फोल्ड करना। फोल्ड करना और ये जो पॉइंट रहते हैं इसको ढीला कर लेना पहले। मैं भी एक पॉजिटिव टर्मिनल वायर में फिट कर रहा हूँ। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से ये नट को टाइट कर लो। दोनों की भी वैसे ही प्रोसीजर है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है। बिल्कुल अच्छी तरीके से टाइट करना है, ये निकलना नहीं चाहिए, ऐसा टाइट करना है। और ये पिन लेना है, पिन में अच्छे तरीके से इसका मुँह इधर, इसका मुँह इधर, और अच्छी तरीके से उनको बाहर निकालना है इसका। ये देखिए, ये और इधर भी ध्यान रखना है, ये दोनों पॉइंट टच नहीं होने चाहिए। ये मैंने अभी अच्छी तरीके से इसको लगा लिया। और ये दोनों टर्मिनल सिर्फ एक ध्यान रखना कि ये टच नहीं होनी चाहिए। स्क्रू अच्छी तरीके से टाइट कर लेना। अभी हम चेक करेंगे, हमारी सोल्डरिंग आयरन तैयार हो चुकी है। बिल्कुल एकदम एक ही वायर लगती है और ये कुछ 10-20 रुपये की वायर मिलती है और ये पिन 5 रुपये की मिलती है। अभी हम टेस्ट करेंगे। ये है हमारा बोर्ड, इलेक्ट्रिक बोर्ड। अभी हम चलाएंगे सोल्डरिंग आयरन। अभी आपको पहली स्टेप ये करना है, बटन चालू करके एक करंट मारता है कि नहीं चेक कर लेना है। यदि इसमें लाइट जलता है तो ये करंट मारता है, पहले स्टेप चेक कर लेना। ये देखिए, ये कुछ करंट नहीं मारता। अभी मैं आपको बताता हूँ, सोल्डरिंग आयरन गर्म हो चुकी है। आपको अच्छी तरीके से चेक कर लेना है कि ये करंट तो नहीं दे रही है। यदि करंट दे रही हो तो ये वायर अच्छी तरीके से देख लेना। अभी देखिए, सोल्डरिंग आयरन बिल्कुल आपकी तैयार हो चुकी है और गर्म हो गई है। अभी ये देखिए, मैं आपको करके दिखाता हूँ कि सोल्डरिंग आयरन देखिए धुआं निकलते हुए आपको दिख रहा हूँ। ये देखिए देखिए। अब यहाँ पर ये मोटर को सोल्डरिंग मारेंगे। ये देखिए, वायर निकाली मैंने और ये आपको छोड़ दें। ये देखिए, आज की वीडियो ये सोल्डरिंग आयरन के बारे में थी। ये सोल्डरिंग आयरन बिल्कुल अच्छा चल रहा है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और यदि आपको कुछ डाउट हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपके लिए ओपन है। ये देखिए, आज की वीडियो में यही ख़त्म करते हैं।